इसका मीटर का लाइट ऑन है। अभी ये मैं इसे घुमाऊंगा ना, अभी बंद किया है, अभी ये नहीं जा रहा। एक दो दफ़ा करूँगा, अभी ये देखो गया आगे लेकिन सलफ नहीं बोला पैर से, अभी आगे नहीं जा रहा। अभी बंद करके करूँगा फिर जाएगा, ये देखो, लेकिन सलफ नहीं बोल रहा। अस्सलाम वालेकुम जी, ये गाड़ी है मर्सिडीज़ बेंजा 2001 मॉडल। तो इसका मसला ये है कि ये स्टार्ट नहीं थी हो रही। ठीक है, स्विच ऑन करते थे, सलफ मारते हैं, लेकिन ये स्टार्ट नहीं हो रही गाड़ी। तो गाड़ी सलफ ही नहीं ले रही, ये गाड़ी है। अभी हमने इसकी वायरिंग वगैरह सारी ओपन की है। ये देखें, फ्यूज़ बक्सा बाहर वाला हमने ओपन किया है इसका। ये बाहर वाला फ्यूज़ बक्सा हमने सारा ओपन किया है, ऊपर से कवर वगैरह उतारे हैं। तो इधर से ये वाला फ्यूज़ बक्सा भी हमने ओपन किया है। अभी इसका फॉल्ट हम ट्रेस कर रहे हैं, फॉल्ट ट्रेस करके आपको बताते हैं इसका क्या मसला निकला है। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये देखें इग्निशन ऑन है। गाड़ी को हमने स्कैनर लगाया है, पहले स्कैनर नहीं था इसे लग रहा। तो अभी डायग्नोज हो रहा है जो कोड इसके आएंगे। अच्छा जी, फॉल्ट जो इसका निकला है, कस्टमर कह रहा था मैंने ECM जो है ना रिप्लेस करवाया है। तो ये अभी नया जो कस्टमर ने डलवाया था वो वाला ECM है। कस्टमर कह रहा है जी मैंने ये मिनी किट भी नहीं डलवाई है, ये ECM और मिनी किट दोनों कस्टमर कह रहा है मैंने चेंज करवाई हैं। तो हमने जब फॉल्ट देखा तो ECM का फॉल्ट नहीं था, हमने इसका पुराना ECM ही लगाया, ये नया था। ये उतार के अभी हम कस्टमर को देंगे। और फिर हमने मिनी किट देखी जो इन्होंने चेंज करवाई थी, ये वाली नहीं है, इसका कवर अभी हमने उतारा है। तो वो जो पुरानी थी उसका ये वाला जो एक पॉइंट है ये जल गया था, वो हमने रिपेयर किया है। अल्हम्दुलिल्लाह वो बराबर वर्क कर रहा है अभी। ठीक है, तो ये कस्टमर का सामान जो उसने नया डलवाया था वो उतार के उसे हम वापस देंगे। तो बताने का मकसद ये है कि पहले फॉल्ट को ट्रेस करें, फिर जो चीज़ नहीं डलनी है वो डालें। अभी कस्टमर कह रहा था जी मैंने ये दोनों चीज़ें नहीं डलवाई हैं, लेकिन गाड़ी उसके पास से जिस भाई ने काम किया गाड़ी क्लियर नहीं थी हुई, हमारे पास आई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह टाइम लगा है लेकिन गाड़ी क्लियर हो गई है। ठीक है, तो अभी हमने वही पुराने वाला इसका सामान जो है ना वही लगाया है, ये नया अभी हम कस्टमर को वापस देंगे। तो अभी ये देखें स्कैनर इसे लगा हुआ है, तो कोड आ गए। अभी हम रेस करेंगे सारे कोड, क्योंकि पहले स्टार्ट नहीं थी हो रही। तो गाड़ी ये है मर्सिडीज़ बेंजा 2001 मॉडल। तो गाड़ी को टाइम लग गया है लेकिन गाड़ी का फॉल्ट जो है ना वो क्लियर हो गया है। तो ये देखें जी, अभी अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ठीक है, मीटर की लाइटें बंद हो गई हैं, बस ये वाली लाइटें आनी हैं।